हेलो ऑल, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फन एंड लर्न विद शालिनी। आज हम करते हैं इंग्लिश की कुछ मज़ेदार पोएम्स। स्टार्ट करें। फर्स्ट पोएम है हमारी क्लीन अर्थ। द स्काई इज़ ब्लू, द अर्थ इज़ ग्रीन, आई कैन हेल्प टू कीप इट क्लीन। बहुत छोटी सी और बहुत ही मज़ेदार पोएम है। ओके, आप इसको फटाफट लर्न कर सकते हैं और अपनी मैम को सुना सकते हैं। ओके, वन मोर टाइम। स्काई इज़ ब्लू, द अर्थ इज़ ग्रीन, आई कैन हेल्प टू कीप इट क्लीन। द स्काई इज़ ब्लू, द अर्थ इज़ ग्रीन, आई कैन हेल्प to keep it clean. One more time. The sky is blue, the earth is green, I can help to keep it clean. Okay? Next poem. Second poem है आज की हमारी make new friends. Okay? Make new friends but keep the old. One is silver and the other gold. Means आप नए फ्रेंड्स बनाइए लेकिन पुरानों को भी अपने साथ रखिए। अगर एक सिल्वर है तो दूसरा गोल्ड होगा, ठीक है ना? ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने फ्रेंडशिप करी और बाकी फ्रेंड्स को, पुराने फ्रेंड्स को भूल गए। जो आपके अच्छे फ्रेंड्स हैं उनको आप हमेशा अपने साथ रिलेशन में रखिए। ओके, मेक न्यू फ्रेंड्स बट keep the old, one is silver and the other gold. Make new friends but keep the old, one is silver and the other gold. One more time. मैं फोर टाइम इसलिए रिपीट कर रही हूँ कि आप मेरे साथ साथ इसको अच्छे से लर्न कर सकें। Make new friends but keep the old, one is silver and the other gold. Okay, now next poem. Next poem start karte hain. Apple. Red red apple. Har bacche ko daily ek apple zarur khana chahiye. Okay, start karte hain apni poem apple. A for apple, round and sweet, red red apple, so good to eat. A for apple, round and sweet, red red apple, so good to eat. Red red apple होता है round round, और खाने में ये कैसा होता है? Sweet, मीठा होता है. Okay? A for apple, round and sweet, red red apple, so good to eat. One more time. A for apple, round and sweet, red red apple, so good to eat. Easy hai, learn ho jayega fatafat. Okay, A for apple, round and sweet, red red apple, so good to eat. ओके, और आज की हमारी नेक्स्ट पोएम है जिंगल बेल। ये सेंटा क्लॉज है, इनको सारे बच्चे पहचानते होंगे, है ना? क्रिसमस पे अधिकतर सारे बच्चे स्कूल में सेंटा की ड्रेस पहन के आते हैं, ठीक है ना? तो ये पोएम जिंगल बेल आपको उसी सेंटा क्लॉज की याद दिलाने वाली है। ठीक है, लेट्स स्टार्ट। जिंगल बेल जिंगल बेल, jingle all the way, Santa Claus is coming along, riding in the sleigh. ये sleigh कौन, क्या होता है? ये इनकी वो गाड़ी होती है जिसपे ये ice पे चलते हैं, है ना? रोड पे जैसे आप बाइक में स्कूटर पे चलते हैं ना, Santa Claus की जो गाड़ी है उसका नाम है sleigh. ओके, और ये Santa Claus कब आता है? ईयर में ओनली वन डे आता है, 25th December on Christmas. और ये क्या करते हैं आके?
बच्चों को ढेर सारी टॉफी और गिफ्ट्स बांटते हैं, है ना। स्टार्ट करते हैं इनकी पोएम को लर्न करना। जिंगल बेल जिंगल बेल जिंगल ऑल द वे, सांता क्लॉज इज कमिंग अलोंग राइडिंग इन द स्ले। जिंगल बेल जिंगल बेल जिंगल ऑल द वे, सांता क्लॉज इज कमिंग अलोंग राइडिंग इन द स्ले। फिर से स्टार्ट करते हैं, मेरे साथ साथ करेंगे आप, आपको ये पोयम लर्न हो जाएगी। जिंगल बेल जिंगल बेल जिंगल ऑल द वे, सांता क्लॉज इज कमिंग अलोंग राइडिंग इन द स्ले। जिंगल बेल जिंगल बेल जिंगल ऑल द वे, सांता क्लॉज इज कमिंग अलोंग राइडिंग इन द स्ले। ओके, आज आप इस वीडियो से ये 4 पोएम ज़रूर लर्न कीजिए। ओके, पोएम्स आपको ऑलवेज लर्न होनी चाहिए। कभी भी आप कोई भी आपसे सुनना चाहे, आप फटाफट से अपनी पोएम्स सुना सकते हैं, है ना। वीडियो को देखकर लाइक करना मत भूला करिए। ओके, और ये पोएम्स आप जल्दी से जल्दी मेरे वीडियोस देख के लर्न कर लीजिए। ठीक है, थैंक यू।